नमस्कार किसान साथियों, आपका गुरु नानक लोडर यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक नई वीडियो। किसान साथियों, इस वीडियो के अंदर हमने महिंद्रा अर्जुन नोवा 605 PS 4 व्हील ड्राइव के ऊपर मिट्टी तुड़ी वाला लोडर फिट किया है। इसके अंदर जितना भी वेल्डिंग यूज किया गया, मिग वेल्डिंग का यूज किया गया है। और किसान साथियों, आपको बताना चाहता हूँ, इसके अंदर जितना भी लोहा लगा है, टाटा का लोहा लगा है। और बूम की बात करें तो जितना इसका बूम है प्लेट के अंदर 12 mm प्लेट के अंदर तैयार किया गया है। पिन की बात करें तो 45 mm टोटल पिन स्टील की पिनें लगाई गई है। जैक की बात करें तो हार्ड एंड रिडक्शन रॉड के अंदर डबल सील के अंदर तैयार किए गए जैक लगाए गए हैं। नीचे वाले जैक की बात करें तो 50 mm रोड का जैक फिट किए गए हैं। किसान साथियों, इस लोडर के हाइट जमीन से 12 से 13 फीट रहती है। अगर कोई किसान बढ़ाना चाहे तो बढ़ भी जाती है और छोटी करना चाहे तो छोटी भी हो जाती है। वैल्वो लाइन कंपनी का इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर फिट किया गया है। किसान साथियों, यह लोडर डबल सपोर्ट के अंदर तैयार किया गया है। सीएल को ठंडा रखने के लिए कूलर भी लगाया गया है। पीछे वाले वजन की बात करें तो इसके अंदर 10 से 12 क्विंटल बजरी आ जाती है। इसके अंदर अलग से पंप लगाया गया है। ऑयल टैंकी भी अलग से लगाई गई है। इसके अंदर 70 से 80 लीटर सीएल हम डाल के देते हैं। रंग की बात करें तो ट्रैक्टर का जैसे कलर है वैसे कलर इसके ऊपर हम करके देते हैं। आगे वाला पंप है पार्कर कंपनी का पंप फिट किया गया है। किसान साथियों, इसके अंदर बकेट की बात करें तो 5 mm प्लेट के अंदर ये बकेट तैयार किया गया है। हैवी ब्लेड के अंदर इसको तो फिट किया गया है। इसके अंदर हमने एक कूड़े का काम करना किसान चाहता हो तो हमने इसके अंदर एक डब्बा बना के दिया है।